अस्सलाम वालेकुम। हम क्रिकेट लवर्स कैसे हैं आप? सब खैरियत है, सब ठीक है। आज यूएई के अंदर माशाल्लाह बहुत अच्छा मौसम है और मौसम ऐसा है, बारिश बहुत तेज़ हुई सुबह से और अभी भी बारिश हो रही है और ये हमारे लिए एक बड़ा ही इंजॉयबल टाइम है। आज स्कूलों में छुट्टी है लेकिन अफसोस हम क्रिकेट नहीं खेल सकते, लेकिन फिर भी हम आपको क्रिकेट का एक फील देने के लिए हम लोग क्रिकेट अकेडमी में हैं और आप देख सकते हैं कि विकेट के ऊपर कैसे जो है वो पानी है और बारिश की बूंदें जो है वो पड़ रही हैं। आप देख सकते हैं कि बारिश का पानी जो है विकेट के ऊपर गिर रहा है और ये देखिए कितना मज़ा आ रहा है। ये देखिए कितना पानी है इसके ऊपर विकेट के ऊपर, लेकिन हम लोग क्रिकेट खेल नहीं सकते। ये देखिए मैं अब ऐसे ही इंजॉय कर रहा हूँ, विकेट के ऊपर मैं हाथ लगा के मुझे इंजॉय हो रहा है कि यार चलो मैंने विकेट को हाथ लगाया और मुझे एक फील आ रही है क्रिकेट की। तो यहाँ पे बारिश के अंदर क्रिकेट तो नहीं हो सकती बट वी कैन एंजॉय। आप देख सकते हैं कैसे बादल हैं, बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, इसमें लाइट्स भी लगी हुई हैं और ये देख सकते हैं। दिल तो बहुत करता है खेलने के लिए, लेकिन मेरे आई नो के जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो हमारे बच्चे हैं एकेडमी के, उनको बहुत अच्छा लगेगा कि वो खेल रहे हों, लेकिन सेफ्टी रीजंस की वजह से ज़ाहिर है नहीं खेल सकते। बट ये वेदर कभी कभी यहाँ पे होता है तो फिर हम लोग उसको एंजॉय करने के लिए जो है वो निकल पड़ते हैं बाहर। तो बस थोड़ा सा आपको यही बताना था कि भाई हर वेदर को, हर मौसम को एंजॉय करना चाहिए और क्रिकेट हमारे साथ जुड़ी हुई है। क्रिकेट ऑलवेज विद अस। तो क्रिकेट के बगैर चाहे बारिश हो, चाहे फॉगी वेदर हो, चाहे कैसा भी, क्रिकेट का जो है हमारी ज़िंदगी के साथ जो है वो मिली हुई है। तो सी यू नेक्स्ट टाइम। जी आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है कारपेट जो है ये बॉलिंग एंड है, तो ये यहाँ पे पानी है। अगर यहाँ पे खेला भी जाए तो स्लिप होने का बहुत चांसेस हैं। वहाँ आगे भी आप देख सकते हैं ये आउटफील्ड जो है ये गीली है। यहाँ पे कितना पानी है, यू कैन सी दिस वन। आप ये देख सकते हैं। मैं अपने हाथ धो लेता हूँ इस पानी में और मुझे फील आएगा कि यार एटलीस्ट मैं ग्राउंड में आया, मुझे मज़ा आया। ये देखिए आप कितना पानी है, ये देख सकते हैं आप। यहाँ देखिए आप कितना पानी है, ये देखिए ये पानी कितना है यहाँ पे। हाउ मच वाटर इट इज़, हाउ मच। ये देखिए क्रिकेट के ऊपर सब वेट है।